घरे घरे एबे खुंखा परिस्थिति समस्ते काशुछंती छिंकुछंती ये जो ठंडा चलित शीत ऋतु घरे घरे परिलक्षित होउची ये बहुत समय जाए रोची बहुत जल्दी ठीक भी होनी किछि किछि क्षेत्र रे तो छोट छोट पिला मानक क्षेत्र रे जो माने कोमरबिड समस्या रही से क्षेत्र में बहुत बढ़ी जाउची एमिति भी घटना सामना को आछि दर्शक बंधु तो घरे घरे प्रबल ज्वर थंडा और काश और शरीर जंत्रणार लक्षण एवं वृद्धि पाउछि डाक्तर मतरे भाइराल रोग विशेषकर फ्लू भली रोग एवं वृद्धि पाउछि विश्व स्वास्थ्य संगठन कहूछि जे फ्लू भाव में जनाशुना ऋतुकालीन इन्फ्लुएंजा होउछि ये जो भाइरस जहाँ द्वारा लोक माने संक्रमित होउछन्ति इन्फ्लुएंजा भाइरस द्वारा होतबा तीव्र श्वासक्रियार गोटे संक्रमण सारा विश्व में फ्लू अत्यंत गोटे साधारण कथा दर्शक बंधु भारत रे ऋतुकालीन फ्लूर मामला एवं किंतु वृद्धि पाउछि एवं अव्यवहृत भाइराल प्रादुर्भाव वर्तमान अधिक साधारण सत्य जमी हो जाए भाइराल ज्वर प्रायतः विभिन्न लक्षण भाव में प्रकाश पाए जहाँ तीव्रतार भिन्न होता है ये गोटे कथा आपको आम कही रखुचे आपण भितर प्रश्न उठुवे जे ये शीत दिने कहीं फ्लू बा ये जो इन्फ्लुएंजा हुए कारण ड्राई एयर एवं ता सहित कोल्ड ठंडा ऋतु भाइरस को संक्रमण करेबारे भाइरस को बढ़ेबारे बड़ साहाय्य करे ए बाबद रे विस्तृत आलोचना आम करबा शिशु रोग विशेषज्ञ डाक्तर सुनील अग्रवाल आम सहित अच्छा डॉक्टर अग्रवाल स्वागत आपन को ये शिशु मान कथा को मुझे आसबि किंतु ओवरऑल टिके आपन ठार मु जानिया पय चाहिबी जे एई वर्ष आम देखुचे जे जो फ्लू रही ये घरे घरे होउछि एवं जो मान को होउछि लंबा समय पाई रहउछि किछि खास किछि सेमानक भितरे माने भाइरस रे किछि म्यूटेशन हेछि किछि परिवर्तन हेछि कि देखंतु वर्तमान आपण ओडिसा स्थिति देखंतु जे शीत ऋतु वर्तमान नक करिकी आसीगलानी ठंडा पड़ुछि सकाळे आपण देखिबे निश्चय कोलिया पाग होई ठंडा ठंडा लागुछि वर्तमान प्रति घरे गोटे देखिए छोट पिलाठू आरंभ कर वयस्क लोक पर्यंत समस्त बर्तमान ठंडा ज्वर काश नाकरू पानी बहवा कान बथा एसबू चलती ताले आमे जदि कहबा एटा काहेकि होछि दुईटा कथा मन रखिबा गोटे है कमन कोल्ड जोटा आमे कहू ठंडा छिंक बा ठंडा ज्वर सेटा होछि कमन कोल्ड रो कमनेस्ट भाइरस है राइनो भाइरस सेटा कौन कर नाकरू टिके पानी गलिबो ज्वर पर हबनी दिने दि दिन भितर ठीक हो किंतु तापर अन्यान्य जो रेस्पिरेटरी भाइरस अच्छी सेगुड़ाक हूँ संक्रमण योग्य तामाने सेमानकर कंटाक्ट माने पावर बहुत अधिका तामाने घरे जदि गोटे आडल्ट बाहर नहीं गोटे भाइरस आसे ताले छुआ मानक हुए किंबा छुआ माने जेतबे स्कूल ले जाती जदि क्या होता है सी सेठू नहीं आसिक घरे समस्त को दिए तेणु घरे जन को जदि गोटे भाइराल फीवर कि भाइराल इन्फेक्शन है ताले से पूरा राउंड रे सबु जग पिला पेरेंट आउ तांकर पितामाता माने वयस्क जो माने अछंती तांको मध्य हुए सो से भाइरस भितर अनेक भाइरस रही भितर गोटे है इन्फ्लुएंजा माने आमे शॉर्ट रे कहू फ्लू भाइरस एटार ए अच्छी बी अच्छी ए पैंडेमिक करे आपण जानिछंती H1N1 2008 2011 2010 से जेमती हेतला पैंडेमिक प्रत्येक वर्ष तो होतला डॉक्टर बाबू किंतु ए वर्ष आमे देखुचे जो मानक पाखरे होउची माने आमे देखुची हमर आख पाखरे ऑफिस रे संग साथी भितर बहुत लंबा समय रहउची बहुत जल्दी छाडुनी समानक आगुर छाडी जाउतला किछि दिन पर छाडी जाउतला एटार कथा हला एटा आपण देखंतु इन्फ्लुएंजा जितेबाला मनीष को हुए प्रति वर्ष तार रूप बदलाए से आम मेडिकल साइंस रे दुईटा टर्मिनोलॉजी आम यूज करूँ गोटे है एंटीजेनिक शिफ्ट गोटे है एंटीजेनिक ड्रिफ्ट ता माने तार जो माने परिवेश से जो भाइरस जो रूप से रूप बदलाए आम हठात के ताको म्यूटेट है बोली कहि परिबानी किंतु जो सेमी म्यूटेट बा किछि परिवर्तन सम आंशिक परिवर्तन हेले सेटा से आम भीतर को आसे आमको फ्लू करे गत वर्ष जदि फ्लू होता है वर्ष भी हो पारे आई फ्लू प्रतिकार आम समस्त को कहू जे छोट पिलाटे 6 मास 5 वर्ष पर्यंत जो माने नॉर्मल पिला भी से माने फ्लू टीका नहीं पारिबे प्रथम वर्ष 2टी टीका तापर एनुअल फ्लू टीका हमें 5 वर्ष पर्यंत देता जो मान कोमॉर्बिड अच्छी धरतु हार्ट डिजीज किडनी डिजीज लिवर डिजीज ब्रेन डिजीज किसी गोटे रहा कि जो मैंने आडल्ट जो मान कोमॉर्बिड हाइपरटेंशन हार्ट डिजीज डायबिटीज रहा से माने एनुअल फ्लू नहीं पारिबे आपण देखंतु वर्तमान जो माने भारतीय कि जो माने अमेरिका रे अछंती यूके रे अछंती सो से माने सब बेले एनुअल शॉट नियंती व्हाट इज दैट एनुअल शॉट कहीं ठंडा प्रधान देश में आपन फ्लू रो संख्या
अधिका तेणु गवर्नमेंट नहीं से कथा तो मुझे जे ठंडा और ड्राई एयर कोठना कोठी ये फ्लू को बढ़ाए एवं संक्रमण को बढ़ेबारे भी बड़ साहाय्य करे किंतु कथा होची डाक्टर बाबू आ गोटे कथा भी जाना पे इंस्टेंटली आम कौन कर परिबे आम जानिछु जे डिसेंबर जनवरी जाए ही आजिकल शीत रोचे तापर तो रहुनी ये जो 2 मास भितर किंतु अथय कर दउची घरे छोट छोट छुआ भी अछंती नवजातक भी काका घरे अछंती अति वयोज्येष्ठ वयस्क व्यक्ति भी अछंती आ जो माने ऑफिस रे आछंती काम करके जाउछंती गोटे क्लोज्ड एनवायरनमेंट भितर जोटी अनवरत एयर कंडीशनिंग रहुची सेठू जदि से माने संक्रमण नै करी जाउछंती ये मारात्मक भी हेई पारे घर पाई देखो घरे जितेबाला गोटे पिला किंबा गोटे आडल्ट जदि से भाइरस नहीं कि पशे मु तो कहबी से आइसोलेशन माने कम से कम 5 दिन खंडे रहिबा दरकार से ऑफिस को न जाऊ किंबा जदि जीवाकू बाध्य ताले गोटे मास्क पिंधिकी जाऊ आमे अन्यठू नबा न नबा अपेक्षा आमे निजे संक्रमण न करिबा सेही चिंताधारा वर्तमान रखिबा दरकार तो जो माने स्कूल को जाउचंती मनकर से छुआटा को आज ठंडा ज्वर काश होला 5 दिन पर्यंत घरे रखंतु सो दैट आमे आम पिला को तो ठीक करूचे ता सहित अन्य पिला को संक्रमण पई रखुचे एटा हला नंबर 1 द्वितीय नंबर है जो फ्लू वर्तमान चली जदि 6 मास तल पिला कि वर्षे तल को पिला आउ गोटे भाइरस अच्छी ता ना रेस्पिरेटरी सिंसिटियल भाइरस RSV तो RSV आउ फ्लू वर्तमान मु कहबी नंबर 1 भाइरस से जदि मु कहबी फ्लू नंबर 2 भाइरस टा RSV आसीबो नंबर 3 रे आडेनो तापरे ह्यूमन मेटानिमो भाइरस तापरे पारा इन्फ्लुएंजा भाइरस एमिति अनेक भाइरस अच्छी जोटा कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट रे आमर माने माने पशिकी से ताको इन्फेक्शन कराए ता भितर कौन हुए ज्वर हम मुंड बथा हम नाकरू पानी गलिब बेले बेले टिम्पानिक मेम्ब्रेन रिट्रैक्ट होकर कान बथा हम आ काशटा कमिगला जो ज्वर छाड़ी आम जानवा जे भाइरस पड़ेगा किंतु भाइरस गला परे भी जो इम्यूनिटी लो करके जाइथिबो सेही काशटा बेले बेले आपण मासे किंबा आमे सप्ताह गोटे प्रश्न डाक्टर बाबू सब आसुची जे कोविड परे किछि परिवर्तन आम शरीर भितर हेछि आमे टिके दुर्बल हो जाइछे कि ये भाइरस सहित लड़िबा पय हमर रोग प्रतिरोधक शक्ति दुर्बल होइछि ना आमे सबल होइछे लोकंक भितर गोटे चिंताधारा रहउछि मानसिकता रे जे एबे ये कोविड परे ये सब जिंस बेसी काहे कि बढ़ुछि टिके ता सहित कोन आर किछि रिलेशन अछि सेमती देखो मु कहीदेवी एक्जाक्टली ता सहित किसी रिलेशन नहीं कोविड गोटे नुआ म्यूटेटेड भाइरस थिला आ सेही भाइरस जो आमे ताको कोविड-19 कहथिले 2019 2020-21-22 पर्यंत आम कोविड देखी जितेबाला कोविड जन को होता से तार इम्यूनिटी कमी जाता यह नुहे कि तार लाइफ लंग इम्यूनिटी कमीगला इट इज अगेन ए भाइराल इन्फेक्शन तापर कोविड आपड़ देखिए म्यूटेशन प्रति म्यूटेशन होगी तार अन्य रूप आसी आम जड़े जड़े 3-3टा टीका नहीं भारत वर्ष में 12 वर्ष तल पिला टीका दिया ही नाला किंतु जेकोसी भाइराल इन्फेक्शन इम्यूनिटी कमे कोविड जेहेतु गोटे नुआ भाइरस था से इम्यूनिटी कमे देता किंतु 2022 पर 2023 रे कोविड वर्तमान आम सहित एंडेमिक होगी अच्छी मुझे काली गोटे कथा कहबी मो पाखे 8 मासर गोटे छुआ जॉइन होती तार कोविड एंटीबॉडी पॉजिटिव ताको कहीं करागला मुझे जानी पेरी पेरी डाक्तर कि जी करके से माने पैनिक होकर पलि आछन कोविड एंटीबॉडी किंतु वर्तमान कोविड एंटीबॉडी समस्त थी कहीं आमर अतीत में आमको आम टीका भी नहीं तेणु दैट एंटीबॉडी पॉजिटिव डजंट से आज से इन्फेक्शन कि अतीत चाहूँ लोक बाबद भी सचेतन करूँ कारण लोकों भितर मुझे व्यक्तिगत भाव भी अनेक लोक सामना कर आम टीका नहीं गलु एवं तापर गोटे कौन शरीर में परिवर्तन होती भारी छिंक काश होची टिके टिके कथार थंडा हो जाए मानसिकता अच्छी तो मुझे पचारि जे आप से बाबद में सचेतनता करूँ तार किसी सहित इंटरलिंक अच्छी कोविड टीका को लेकर हाँ कोविड टीका केबे भी लिंक किसी ना कि इम्यूनिटी कमे दब रादर कोविड इन्फेक्शन इम्यूनिटी कमेवा सेटा साइंटिफिक रिसर्च रे जना पड़ी जदि आम कोविड टीका नहीं ताले आमको भयंकर कोविड है आजिका डेट रे आम जो मैंने बंचिके अच्छे इट इज ऑल बिकॉज ऑफ कोविड वैक्सीनेशन जो मैंने आज आमको छाड़ी चली जाइए डाक्तर हूँ आपंकर माने मीडिया बंधु हूँ समस्ते तो जो मैंने चली जाइए बिकज से कौटी ना कौटी इम्यूनिटी कम थिला किंबा से कोविड टीका प्रचुर माने 3टी जाक डोज नहीं नथिले प्रथम प्रश्न है जे कोविड टीका जो किसी इम्यूनिटी कमी कि आंसर इज बिग नो से रिसर्च अनुसार आमे भारत वर्ष जो भारतीय टीका डाक्तर आम सहित वरिष्ठ स्वास्थ्य विशेषज्ञ डाक्तर जयंत पंडा भी अच्छा ओपिनियन भी नहीं जावा डॉक्टर पंडा स्वागत आपको ये जो एबे आजिकल बड़ काश छिंक होची जो इन्फ्लुएंजा वर्तमान कबलित प्राय समस्ते आम ऑफिस रे भी बहुत लोक बाहर भी आम देखुचे जो जाऊँ कर्मस्थल हो बाहर हो लोक मैंने काशुंट छिंकुंट कौन आम कर प्रतिकार या बचाई कारण थंडा तो ए डिसेंबर जनवरी पर्यंत थंडा तो रहिबो एक्चुअली थंडा केवल नुहे एथि एलर्जी कंपोनेंट रहुची
गोटाए तो आम पॉल्यूशन बहुत बढ़ी चलती धूली परिवेश रे बढ़ी चलती तापरे भूताणु जनित एलर्जी मध्य संभावना रोचे थंडारे भूताणु संख्या बढ़ी था तृतीय जो एलर्जी जो एनवायरमेंट रे रोचे आमर धूली हो किंबा जो इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन हो कि आमर ह्यूमन कंजम्पशन जो सब जिनस रोचे तार रिलेटेड पॉल्यूशन हो एई सब मिसी भूताणु एलर्जी इन्फेक्शन आउ थंडा सब मिसी जो सिम्पटम्स करुछन्ति लोकंकर सेतिरे एलर्जी कंपोनेंट जोगु हमर जो थंडा लागि रहउची मास लगी रही से यही जगह आम एलर्जी सबसाइड करने एंटी हिस्टामिनिक दे पारवा आउ जो माने एनवायरमेंट रिलेटेड पॉल्यूशन फेस कर मास्क यूज करें आम इन जनरल डाक्तर बाबू कहीपर समय आस जाए कोविड बेले आम गोटे प्राक्टिस पकई देते मास्क व्यवहार ये अंततः ये 2 मास आम मास्क व्यवहार करिबा एवं घरे किछि सेभଳି जिनस जेंति काढ़ार गोटे एग्जांपल आमे कोविड समय भी दउथले जे आपण माने ताकू तार इंटेक भी करंतु कोन सी भी आपण परामर्श देबे से बाबत रे तार किछि एविडेंस हम साइंस रे नाही किंतु मु या कोइ परबी मास्क समस्त व्यवहार करि परिबे जे माने बाहर एक्सपोज होचंती जो मानकर बारंबार भूताणु जनित इन्फेक्शन होची से माने वैक्सीन नहीं परिबे इन्फ्लुएंजा वैक्सीन प्रति वर्ष नहीं परिबे और जो माने जानी पारना को जिनस को एलर्जी होची से माने गोटे एलर्जी टेस्ट करि परिबे एनवायरनमेंट रो फूड रो ड्रग्स रो पॉल्यूटेंट्स रो को जिनस रिलेटेड एलर्जी तांकर रहउची से माने डिटेक्ट करि परिबे जो थरे कि से सतर्क होई परिबे और से जिनस को अवॉइड करि परिबे जा फर कास जल्दी कम जाय परिबो जो माने क्लोज्ड एनवायरनमेंट भीतर रहउछन्ते फॉर एन एग्जांपल गोटे ऑफिस भीतर रहउछन्ते एयर कंडीशनिंग ता भीतर भी रहउछि ऑफिस रे का गोटे जदी हेइछि एम तो जानी हबनी एते लोकंक भीतर जे काहा की संक्रमित हेइछि न होइछि तो सेठी कोन प्रिकॉशन निया जाय परिबो आपण कहले जे बाहर जदी धूली फुली उडुछि से जगह रे मध्य मास्क व्यवहार करि परिबा किंतु जो माने क्लोज्ड एनवायरनमेंट भीतर लगातार काम करछन सेमानक पई कोन एडवाइस सेठी हमें एयर प्यूरिफायर रो व्यवहार करि परिबा हम क्लोज एनवायरनमेंट रे जोठी अनेक दिन धर की वेंटिलेशन होनी बा सूर्य किरण पड़ुनी से जगह रे एयर प्यूरिफायर रो व्यवहार हे परिबो और एयर प्यूरिफायर से क्लोज एनवायरनमेंट रो जो पॉल्यूटेंट्स और डस्ट और एलर्जन थिबे ताको क्लीन करि परिबो तो ताहा मध्य हमर क्लोज इंडोर रे दरकार और मझी मझी रे झरका खोली एसी बंद करी सेठी आमे स्टेरिलाइजेशन बा डस्ट फ्री बा एलर्जन फ्री करबा दरकार छोट छोट पिला जहां घरे अच्छे से क्षेत्र में कौन प्रिकॉशंस आम नहीं पारिबा क्षेत्र कारण अनेक बापा माँ बाहर को जाउछन्ति काम करुछन्ति ऑफिस एनवायरनमेंट भीतर रहउछन्ति घर को फेरुछन्ति घरे न्यूली बॉर्न अच्छन्ति बा किछि मात्रा रे टिके बड़ पिला भी अच्छन्ति किंतु छोट पिला सेमान क्षेत्र में आम कौन प्रिकॉशन नहीं पारिबा छोट पिलांकर ए प्रकार एलर्जी होवार बेसी देखा जाए कहीं से परिवेश सहित एक्वेंटेड न थांती बड़ माने जो माने एक्वेंटेड थांती तांकर आस्ते आस्ते एलर्जी परिमाण कमी जाई थाए तो से परिस्थिति रे पिलांको मास्क पिंधेबा पिलांको एलर्जी सेंसिटिव जिंस अवॉइड करेबा आउ तांको मध्य आमे एक्वेंटेड करेबा ए जो वैक्सीनेशन पाई जो कि 6 मास ऊर्ध्व प्रत्येक लोक को आमे इन्फ्लुएंजा वैक्सीन दे परिबा और भूताणु कमे परिबा आउ ता छड़ा जोगो व्यायाम रो एथरे मत रोल रहउची जोटा कि प्राणायाम योग आउ ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस अनुलोम विलोम कहतु किंबा हमरो भ्रमरी प्राणायाम हला ये सब जिन गुड़ा आमे बहुत शीत दिन सर किछि स्पेसिफिक खाद्य एमती थाए कि जी के टिगर कर दे सब जिन खाद्यर एलर्जी मते थाए आ खाद्यर एलर्जी पई आमे कोन करि परिबा गोटे टेस्ट करि परिबा जोटा म कहउतले एलर्जी टेस्ट जो कहार मिल्क एलर्जी थाए कहार प्रोटीन एलर्जी थाए कहार किछि चॉकलेट एलर्जी मते थाए एग एलर्जी थाए तो से जगह रे आमे से खाद्य अवॉइड करबा द्वारा तांगर सिम्पटम्स स्किन आउ रेस्पिरेटरी रिलेटेड सिम्पटम्स मध्य कमी जाय परिबो बहुत बहुत धन्यवाद डाक्टर बाबू अपन समय वरिष्ठ स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर जयंत पंडा आम सहित आलोचना करुले आम सहित शिशु रोग विशेषज्ञ डाक्टर सुनील अग्रवाल भी जोड़ी रही उभय को बहुत बहुत धन्यवाद आम जनवा दर्शक बंधु जाणी रखा उचित शीत दिने जेहेतु ड्राए एयर थाए
थंडा परिवेश थाए से इन्फ्लुएंजार जो भाइरस रही से भाइरस संक्रमित हवा बढ़िबा बड़ सहज हो जाए तापाई खास करी आमे क्लोज्ड एनवायरनमेंट भितर रहंती सूर्य किरण शरीर उपरे पड़ेनी विटामिन डी रो टिके अभाव परिलक्षित हुए एवं ता भी आमर कोठना कोठी रोग प्रतिरोधक शक्ति को भी टिके मात्रा रे कमई दिए तो बाहर को भी बाहरिबा बहुत जरूरी एकदम से शीत दिन बोली घोड़ी पड़ी घरे सोइबा ये कोठना कोठी प्रकारांतरे बढ़ई भी दब जदि आपन पाखरे कोनोसी प्रकार इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन अछि तो आपण माने समस्त सतर्क रहंतु सचेतन करिया पई आमे ये आलोचना करूथलु।